एक कुत्ता डस्टबिन में कुछ खा रहा था। तभी एक घमंडी आदमी उसको गुस्से से बोतल फेंक के मारता है। कुत्ता रोते हुए वहां से चला जाता है। आदमी के जाने के बाद कुत्ता डस्टबिन के पास आता है, बोतल को उठा के डस्टबिन में फेंक देता है। तभी वो देखता है उस आदमी का वॉलेट वहाँ पड़ा हुआ था। वॉलेट को कोई और उठा के ले जाए उससे पहले कुत्ता वॉलेट को उठा लेता है और डस्टबिन के पास जाके उस आदमी का इंतजार करने लगता है। तभी वो आदमी अपना वॉलेट ढूंढते हुए डस्टबिन के पास आता है एंड देखता है कुत्ता वॉलेट लेके बैठा हुआ है। तभी वो घमंडी आदमी कुत्ते को वहां से मार के भगा देता है और अपना वॉलेट लेके चला जाता है। ये देख के कुत्ता रोने लगता है। दोस्तों, इस प्यारा डॉग के लिए एक लाइक जरूर कर देना।